हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आप देख रहे हैं जॉर्जी के ब्लॉग और मेरे ब्लॉग को मोस्ट वेलकम फ्रेंड्स। आज मैं बना रही हूँ अरहर की दाल। और अरहर की दाल एक नया ब्लॉग में आपका स्वागत है। वेलकम फ्रेंड्स। आज मैं बना रही हूँ अरहर की दाल। और अरहर की दाल कैसे बना रही हूँ, मेरा घर का घरवा खाना है। बिल्कुल वेजिटेरियन है एकदम। 2 चम्मच घी, जीरा डाल दिए मैंने, मिर्ची 2-3 भूज दिए, तेज़पात डाल दिए। और अरहर की दाल मैंने पहले ही बॉईल करके रखा था। अब थोड़ा सा उसमें एकदम गाढ़ा हो गया ना, पता नहीं चला कितना सीटी, 4-5 सीटी मारा मैंने, तो एकदम पानी कम हो गया था। अब इसमें मेरा जीरा मिर्ची उसके रेडी हो गया। और अरहर की दाल देख के मैंने छोड़ दिए। तेल से, सरसों तेल से भी बना सकते हैं, अपना अपना चॉइस है, लेकिन मैं इसको घी से ही बनाऊँगी पूरी तरह से। चाहे तो बटर भी डाल सकते हैं, लेकिन नहीं, आज घी से बनाएंगे। और इसमें नमक हल्दी नहीं डाला था, बिना नमक हल्दी के मैंने बॉईल किए थे, क्योंकि आजकल के दाल, पहले जब दाल होता ना 4-7 सीटी मारना पड़ता था, अब तो 2 सीटी नहीं गल जाता बिल्कुल। अब इसमें जीरा डालेंगे, हल्दी नमक डालेंगे, और इतना में इतना स्वादिष्ट बन जाएगा। देखिए छोक तो हो गया मेरा, बस अब नमक डालना है। 2 चम्मच नहीं, 3 चम्मच नमक चाहिए इसमें, या तो 2.5 चम्मच चाहिए। देखिए 2.5 चम्मच हो गया। आधी चम्मच हल्दी, आधी चम्मच। इसमें मैंने थोड़ा सा गाजर भी काट के डाल दिए थे दाल में, लाल लाल है ना, गाजर भी है। और इसमें टमाटर काट के डाल देंगे, और उसके बाद में धनिया पत्ता से ना ऊपर से धनिया पत्ता डाल देंगे। और ये बहुत बढ़िया, खाने में बहुत स्वाद, बहुत अच्छा लगता है। हेलो फ्रेंड्स, आप मेरे वीडियो पर पहले बार है तो मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं हर तरह की वीडियो डालते रहती हूँ, लेकिन बाहर कोई आना जाना नहीं है, तो मैं घर में किचन में जो काम करती हूँ उसी को वीडियो बना रही हूँ, कि घर का पूजा पाठ करना और इधर उधर काम करना, वो वीडियो कैसे बनाए, कौन बनाएगा। लेकिन किचन का तो कम से कम वीडियो मोबाइल रख के बना सकते हैं ना, एक वीडियो तो बनता है फ्रेंड्स। अभी मेरे पास टाइम है तो बना लेती हूँ। आगे शादी का वीडियो बनाएंगे, शादी होगा तो शादी का वीडियो बनाएंगे, लेकिन अभी तो मैं खाना के बना रही हूँ। तो इसमें टमाटर डालूँगी मैं, 1 टमाटर, और ऊपर से टमाटर डालेंगे, फिर थोड़ा सा उसको भी बॉयल होने देंगे। तो मेरी वीडियो पर बन रही है। और मैं आज क्या क्या खाना बना रही हूँ, मेरे पर देखिए बहुत कुछ देखने के, बहुत कुछ है, खाने के भी बहुत कुछ है। थैंक यू फ्रेंड्स। सैटरडे के दिन है आज।
फ्रेंड्स, मेरा हमेशा आदत है, मैं कुछ भी खाना बनता है मैं तुरंत उसको दूसरे कटोरे में सब शिफ्ट कर देती हूँ, क्योंकि वो कढ़ाई कोई और बर्तन में नहीं रखेंगे ना। इसमें टिफिन है ना, तो ढक्कन लगा के ढक सकते हैं, आराम से सेफ भी रहेगा खाना और गर्म भी रहेगा काफ़ी देर तक, 2-3 घंटा तो गर्म रहेगा ही रहेगा। तो मेरा दाल बन चुका है पूरी तरह से। आप धनिया पत्ता डालेंगे, इसमें सर्व करेंगे और देखिए कितना बढ़िया दाल बन गया फर्स्ट क्लास। आज सैटरडे है तो बिल्कुल भेज है, बिल्कुल प्याज नहीं चलेगा। और तो फ्रेंड्स, और भी मैं जो लोबिया की सब्जी बना है, बैंगन के भरता भी बनाना है, तो मेरे साथ बने देखिए, लास्ट तक आपको बहुत अच्छा लगेगा। आज का मेरे घर का खाना। थैंक यू फ्रेंड्स। दाल बन चुके हैं और बैगन का भरता जिसकी हम जलाएंगे नहीं। सरसों का तेल भी छोटे छोटे काट के मैंने उसमें डाल दिए और बॉईल हो जाएगा। फिर हमने धनिया पत्ता और टमाटर और हरी मिर्ची डाल के अच्छे से मैश कर लेंगे। फिर बस मेरा बन गया बैगन का भरता बिना जलाए हुए। तो थैंक यू फ्रेंड्स, आगे बने रहिए। अभी मुझे लोबिया की सब्जी भी बना है ना। थैंक यू फ्रेंड्स।
फ्रेंड्स मेरे बैगन का भरता एकदम बन के रेडी। बस इसमें धनिया पत्ता डालना है और निकाल देना है। उसके बाद लौकी का सब्जी बनाना है मेरे घर में, सिंपल वेजिटेरियन फूड्स आज सैटरडे के दिन। तो थैंक यू फ्रेंड्स, अंत तक बने रहिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। थैंक यू फ्रेंड्स। मैंने कढ़ाई में थोड़ा सा ही मैंने बिना तेल के ही थोड़ा सा डाल के नमक हल्दी डाल के बॉईल कर लिए थे, क्योंकि ज़्यादा रुपया है ना। तो 1 हफ्ता हुआ लाए थे मैंने, वो सूख गया, तो इसलिए मैंने सारा बना दिए। और इसमें अब दूसरा में छोंक देंगे। थोड़ा तेल डालना है और सरसों का तेल डालना, 1 मिर्ची डालना है और सरसों डाल के छोंकना है मुझे बस। उसके बाद 5 मिनट में बन जाएगा, फिर धनिया पत्ता डाल के निकाल देंगे। थैंक यू फ्रेंड्स, थैंक यू वेरी मच वॉचिंग माई चैनल।